सम सम हाय अब्बू। हाँ? अच्छा, तो आज धोबी पटक दिन है। मतलब खेलने से छुट्टी और बेड के कपड़ों से निकालो मिट्टी। मैंने एक नए तरह का डिटर्जेंट बनाया है। इसका स्पेशल फॉर्मूला 2 मिनट में मैल निकाल देगा। फिर हम खेलने चलेंगे। उफ, ये क्या गड़बड़ हो गई? जल्दी से पानी का नल ऑफ करो। ये नल थोड़ा टाइट है। रुको, मैं मदद करता हूँ। इधर घुमाओ। उधर घुमाओ। घर में पानी भर रहा है। जल्दी से बाहर भागो। हाँ। अब बस घर से पानी निकलने तक का इंतजार करना होगा। आज तो लगा जैसे बाढ़ आ गई हो, पर इतने सारे पानी में मजा आया ना। आई विश हमारी कॉलोनी में भी बाढ़ आ जाए, फिर मैं सारा दिन पानी में खेलूंगा। धम्पू, बाढ़ कोई मजाक की चीज नहीं है। बाढ़ का पानी बहुत ही खतरनाक होता है। तो फिर जब बाढ़ आती है तो लोग क्या करते हैं? सबसे पहले तो खुद को पानी के लेवल से ऊपर रखना चाहिए, और अगर पानी घर के अंदर आ जाए तो सावधान रहना चाहिए। उसमें कीड़े मकोड़े और सड़क नालियों का गंदा होता है। हाँ, और उस पानी में ना ही खेलना चाहिए और ना उसे पीना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से किसी भी तरह की बीमारी या इन्फेक्शन फैल सकती है। बाढ़ में और किन किन चीजों से दूर रहना चाहिए? बिजली की चीजों से। वेरी गुड जीना। अगर पानी किसी बिजली के स्विच में चला जाए तो हमारा तंदूरी फ्राई बन जाएगा। अच्छा याद दिलाया। बाढ़ के समय खाना हमेशा पूरा पका हुआ और ढका हुआ ही खाना चाहिए। अप्पू, अब तक तो पानी तुम्हारे घर से निकल गया होगा। चल के देखें। चलते हैं, पर सावधानी से। क्यों? बाढ़ के बाद भी कुछ पानी बचा रह जाता है। उस ठहरे पानी से भी बच के रहना चाहिए। टीवी या रेडियो पे न्यूज़ सुननी चाहिए कि कौन सी जगह बाढ़ से सुरक्षित है और कहां पर हमें मदद मिल सकती है। अभी तो हमें मदद चाहिए तुम्हारे घर का सामान सुखाने में। तो चलो। चलो, अब इसे सूखने देते हैं। ओफो, लगता है आज गीले कपड़ों में ही सोना पड़ेगा।